यही है दुनिया का सबसे खतरनाक जंगल। अगर यहाँ एक बार कोई इंसान गलती से भी चला जाए तो उसकी लाश भी मिल पाना मुश्किल है। हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ अमेज़न जंगल की, जो दुनिया का सबसे बड़ा और खतरनाक जंगल है। उसका एरिया 54 लाख स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है। अमेज़न जंगल जितना बड़ा है उतना ही खतरनाक है, क्योंकि यहाँ पर ही वर्तमान का सबसे बड़ा सांप ग्रीन एनाकोंडा पाया जाता है। ये ऐसे जीव पाए जाते हैं जिनके बारे में आप सोच भी नहीं सकते। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन